तीन ऐसे हरामी कुत्ते जो शेर जैसे खतरनाक जानवर पर भी हमला कर सकते हैं और लास्ट वाले पर तो 41 देशों ने बैन लगा रखा है। सबसे पहले है डॉबरमैन। देखने में लंबा और दुबला पतला सा ये कुत्ता रियलिटी में काफी ज्यादा खतरनाक होता है, लेकिन ये लाइक और सब्सक्राइब करने वालों को कभी नहीं काटता। लेकिन फिर भी इसे सिर्फ एक ही अच्छे इंसान ने लाइक किया। उसके बाद है बॉक्सर। दिखने में लंबा चौड़ा सा ये कुत्ता शिकार को 10 मिनट में फाड़ सकता है। कई बार तो ये पालने वालों पर भी अटैक कर देता है। और सबसे टॉप पर है पिटबुल, जिसका मैंने नाम रखा है पुडविल। ये दिखने में काफी ज्यादा जंगली लगता है, इसीलिए दिल्ली एनसीआर की कई सोसाइटी में पिटबुल की एंट्री पर बैन लगाया गया है, जिस पर 41 देशों ने भी बैन लगा रखा है।